सूरज के माता पिता ने भी कविता को अपने लिए सही मैच मानते थे। एक दिन कविता के माता पिता ने सूरज के माता पिता से बात की और उन्हें अपनी सहमति देने के लिए मना लिया। सूरज के माता पिता भी मान गए और जल्दी जवाब दे दिया। जैसा कि कविता ने कहा था, मामा के हाथ खबर भिजवा देना कि हमारी हाँ है। अगले दिन कविता का फोन आया। कविता बोली, हेलो। सूरज बोला, हाँ हेलो, जल्दी से बताइए, हाँ या ना। हाँ, हम तो शादी की तारीख निकलवाए। कविता कुछ बोली, सिर्फ रोने लगी। बहुत दिनों के बाद आंसू संभाले बैठी थी। सूरज ने भी उसे रोने दिया। कुछ देर बाद कविता ने कहा, सूरज, मैं तुम्हें धन्यवाद देना चाहती हूँ। तुमने मेरे परिवार की जिंदगी बदल दी। सूरज ने कहा, कविता, तुम्हारे आंसू मेरे लिए सब कुछ है। मैं तुम्हें खुश देखकर खुश हूँ। कुछ दिनों के बाद दोनों परिवार ने मिलकर शादी की तारीख तय की। शादी के दिन कविता और सूरज एक दूसरे के साथ खड़े थे। उनके चेहरे पर खुशी की मुस्कान थी। उन्होंने एक दूसरे को वादा किया, वे हमेशा एक दूसरे के साथ खड़े रहेंगे, अपनी खुशियों से भरा जीवन जिएंगे। शादी के बाद कविता और सूरज ने एक सुंदर जीवन शुरू किया। वे हमेशा एक दूसरे के साथ बिताते और एक दूसरे के साथ ज़रूरत का ख्याल रखते, एक दूसरे से प्यार करते। उनके परिवार भी खुश थे, उनके बच्चे भी खुश थे। कविता और सूरज की शादी ने दोनों परिवार को एक दूसरे से करीब ला दिया। उनकी शादी के बाद कविता और सूरज ने एक सुंदर घर बनाया। कविता ने सूरज को बताया वह गर्भवती है। सूरज की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। उन्होंने अपने परिवार को खबर दी। सभी ने खुशी मनाई। कुछ महीनों के बाद कविता ने सुंदर बेटी को जन्म दिया। सूरज ने अपनी बेटी को पहली बार देखा। उनकी आंखों में आंसू आ गए। वे अपनी बेटी से प्यार करते थे और उनकी परवरिश में कोई कमी नहीं छोड़ते। कविता सूरज की बेटी बड़ी होकर सुंदर और समझदार लड़की बनी। कविता सूरज ने अपने जीवन में कई खुशियों का अनुभव किया, लेकिन उनकी सबसे बड़ी खुशी उनकी बेटी थी। वे हमेशा जीवन को खुशियां भरने के लिए तैयार थे। तो इस कहानी से सीखने को मिलता है कि सच्चा प्यार और समर्थन जिंदगी को बदल सकता है। कविता और सूरज की कहानी सिखाती है, सच्चा प्यार और समर्थन जिंदगी को बदल सकता है। तो कविता और सूरज की कहानी सिखाती है, जीवन में कई उतार चढ़ाव आती है। तो बताइए दोस्तों, कहानी कैसी लगी? लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।